तुलसी चाय फॉर डेली कंफर्ट। 1 कप पानी ले लीजिए। इसमें 2 से 3 तुलसी के पत्ते डाल दीजिए। पानी को अच्छे से बॉईल होने दीजिए 2 से 3 मिनट। जब पानी में तुलसी का रंग आ जाए तो छान लीजिए। थोड़ा ठंडा होने पर 1 टीस्पून हनी ऐड कर सकते हैं। सिप सिप करके आराम से पिएं। यूज रोज 1 बार, सुबह या इवनिंग। फायदा: गला की खरीश को कम करता है, इम्यूनिटी बूस्ट करता है,